सौदी अरेबियातील बेचाळीस भारतीय उमराह भाविकांच्या अपघाती निधनाबद्दल एमआयएमचे शहर जिल्हाध्यक्ष फारुख शाब्दी यांनी दुःख व्यक्त केले आहे सौदी अरेबियात उमरासाठी गेलेल्या बेचाळीस भारतीय जायरींच्या निधनाची बातमी अत्यंत हृदयद्रावक असून या अनपेक्षित दुर्घटनेमुळे संपूर्ण देशात शोककळा पसरली आहे अल्ला ताला सर्व मृतात्म्यांना जन्नतुल फिरदोसमध्ये उच्च स्थान देवो अशी आणि त्यांच्या कुटुंबियांना या दुःखातून सावरण्याची सहनशक्ती प्रदान करू अशी प्रार्थना एआयएमआयएमचे चे फारुख शाब्दी यांनी केली यह घटना अपने सर्वांसर थी मोटा धक्का है आमिर उर्तानचा कुटुंबीय अंचा सहभागी सहबा आज जैसे कि खबरों के, के जरिए पता चल रहा है कि सऊदी अरब में मक्का से मदीना जो हाजियों को लेकर बस जारी थी जिसमें हमारे हिंदुस्तान के तेलंगाना के 48 हाजी आ, सफर कर रहे थे तो खबर ये लगी है कि उनका कुछ एक्सीडेंट हो गया है और तमाम बयालीस लोगों की इस दर्दनाक हादसे में मौत हो गई है वो लोग शहीद हो गए बस मैं अल्लाह से यही दुआ करता हूँ कि अल्लाह पाक उनकी बक्सरत करे और उनके खानदान वालों को उनके घर वालों को सबरे जमी अता फरमाए ये बेहद ही दुख की बात है हम सब भी उनके घर वालों के साथ है उनके लिए दुआ करते हैं और अल्लाह पाक हम सब की हिफाजत करे और अभी जैसे पता चला है कि हमारे पार्टी के चीफ बैरिस्टर असुद्दीन अवैसी साहब भी वहाँ जिद्दा में जो इंडियन एम्बेसी है उनसे कंटिन्यूस संपर्क में है और वो कोशिश कर रहे हैं कि वो जो भी बॉडीज है वो वापस इंडिया लाई जाए जल्द से जल्द जल। और जो भी मुमकिन कोशिश हो सकती है वो करने की कोशिश कर रहे हैं दरमिया बैरिस्टर असुसुद्दीन ओवेसी संपर्क राहुल परिस्थिति व्यक्ष मृतदेह भारत में लवकर आता सर्व अधिकृत प्रक्रिया गति ने पार पड़ाव्या सतत्या ने प्रयत्नशील फारूख शाब्दी बोलता संगित